पबजी डाउनलोड करना हो तो भाइयों यहाँ पर जाना है और पबजी लिखना और पबजी लाइट ये रहा, यहाँ से इंस्टॉल कर देना, आपका ओपन हो जाएगा। और पबजी मोबाइल ये रहा इंस्टॉल यहाँ पर कर देना। बहुत महंगा है, जिसके मैंने नहीं किया, ये दूसरे फ़ोन में है। यहाँ पर जाना, इंस्टॉल ओपन करना, फिर आगे देखो नया अपडेट आया है पबजी लाइट का। देखो नहीं तो सही है अपना। देखो मेरी 30 आरपी हो चुकी है। यहाँ पर हमने मिशन पूरे कर दिए हैं। यहाँ पर देखो ये 4 मिशन पूरे कर दिए हमने। एसकेएस से 3 फ्रेंड को ऐड करना है, व्हीकल गाड़ी चलानी है और 4 किल करने हैं और रिवाइव कराना है अपने टीम वाले को 5 बार। स्क्वाड मैच खेलना है 33 टाइम और इसका से 10 किल और हेलमेट 3 लेवल का हेलमेट 5 मैचों में लेना और 4x 4 टाइम क्लासिक मोड। ओके भाई, और ये देखो बता दिया अभी 4 के मिशन। और मैं देखो प्लेटिनम मेरी आईडी VM सनसन थी है, रिक्वेस्ट भेजना, आपके साथ खेलूँगा भाई। बाय, लाइक कमेंट सब्सक्राइब करो भाई, बाय।